बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छींक आने के आदाब सुनिए कि क्या करना चाहिए। जिसको छींक आए वो बोले अल्हम्दुलिल्लाह, और जो बंदा सुन रहा हो उसको चाहिए कि वो बोले यरहमुकल्लाह। फिर जिसको छींक आई थी वो जवाब में ये बोले यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। इस तरह की मालूमात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।